गाइस, आज मैं अपने बुआ के साथ आई हूँ पार्क में। आज हम करने वाले हैं मस्ती। आज मैंने उसकी बड़ी दीदी आ गई। कहाँ है बड़ी दीदी? वो अरे नहीं मारा जाता है उसको। तो मर जाएगी वैसे, क्योंकि नहाती है। अब स्टेटस लिखा है कि बुआ और भतीजी में झगड़ा हो गया पार्क में। किसी को मार तुमने आज मर्डर कर दिया है। चींटी पानी में मर जाती है। तो उसको चलना ही क्या था? तो अब वो तो चल रही थी, ऊपर से बारिश हो गई तो उसकी क्या गलती है? वो भी चलने लगी। अब नहीं चलेगी, खत्म। तो ऊपर से और पानी पानी वो तैर रही थी, तो पानी उसके ऊपर फेंक दियो। तो एक और चीटी है ना, उसके फ्रेंड उसको चुम्मा दे के ठीक कर देगी। चुम्मा देने से ठीक हो जाता है। हाँ तो क्या अब इससे क्या सीख मिलता है? चींटी को मार दिया है ना। कैसे मरी वो? कैसे पानी से? उसको फेंकने से। पानी में चल के आ गई थी गलती से, है ना? तो चींटी पानी में ना जाते ही, हाँ, और तुमने उसके ऊपर क्या किया? पानी फेंक दिया। हाँ, छप छप करके। अब तो सब देखो, यहाँ भी चींटी आ रही है। ये कौन है? हाँ ये हाँ, उसका परिवार है। उसका परिवार है। अब क्या होगा? अब तो उसका परिवार आ रहा है, तुमने पानी फेंक दिया था उसके ऊपर। तो मिट्टी है। उसकी बहन भी आ रही थी। एक और मैन आ गई उसकी छोटी। कहाँ है? वो उतर के भाग गई उधर। तो अब ये हम लोग, अरे ये देखो उसका परिवार, वो देखो कौन है? उसके चाचा हैं। अब क्या तुम्हारे पैर पे चढ़ी? इसकी बहन आ गई, देख रही हो? पूरा परिवार अटैक कर रहा है। अरे चला जाए क्या घर? नहीं, हाँ? तो कहाँ बोल रही थी कि उसका परिवार रहता है? वहाँ पे रहता है उस बेंच के ऊपर। बेंच के ऊपर घर है क्या हम लोग का? और फिर नीचे चले जाते हैं खाना ढूंढने। तो कभी खाना, अब कल आओगी ना जब पार्क में, तो उनके लिए थोड़ा सा आटा ले आना खाना, ठीक है? और जहाँ चींटी रहती है ना, वहाँ डाल देना। और बिस्कुट भी लेते हैं। हाँ, बिस्कुट भी डाल देना। सब मत डालना, एक डालना। हाँ बोलो हेलो गाइस। तुम बोलो। हेलो गाइस, अब बोलो तुम, उधर बोलो। बोलो ना। देखो हेलो गाइस, देखो। निकालो सब जब इधर देख के। हाँ, छम छम छम। ऐसे कुतर रहे, ऐसे देखो, ऐसे। हाँ चलो चला जाए, बारिश चली, ठीक है? अरे फिर घूमना अच्छा नहीं है ना, हाथ रहेगा तो कल देखा बाल गीला हो गया है। बढ़िया कमर यार। कहाँ खेलती है रहते? अच्छा, अरे अनजान लोगों से ना बात नहीं की जाता है ज़्यादा।
जाएगा। ठीक है, अगर कोई बुलाए ना तो तुम नहीं जानती हो, तो नहीं जाना चाहिए। ठीक है, अब हम जाना ही बंद कर दिए। हाँ कुछ चॉकलेट भी दे तो नहीं खा। वहाँ से रास्ता वहाँ तक है, और यहाँ तक पानी है। यहाँ तक वहाँ तक जाना पड़ेगा। यहाँ तक, वहाँ पर भी, यहाँ पर भी। दीदी। नहीं है अब उसको मिट्टी में वहाँ पे दफनाया जाएगा। तो ले चला जाए। तुम दफना सकते। मारी तुम हो ना, हाँ, तो हम क्यों जाए? तो तुम बोलिए ना, जाके तुम घर आओ। तो उसको नहलाने के लिए हम उसका ऐसे काम कर रहे हैं। अब देखो चिड़िया भी आने लगी, उसकी पड़ोसी है सबके पास खबर पहुंच गई है। मुंह बंद करके रहो, नहीं तो मुंह में चोट मारे। अरे रे आओ, उसको नहला दे। अब वो तब ठीक होगी। अब उसको नहला के क्या मतलब है? अब ठीक हो जाएगी वो नहीं ठीक होगी अब। तो तुम बोले ठीक हो जाएगी। अब वहाँ से छोड़ दो उसको, ठीक होना होगा तो अपने आप होगी। उसको परेशान करोगी तो थोड़ी ठीक हो जाएगी। इधर आओ, तुम अभी यहाँ छप छप करो, तो एक और चीज़ है। तू उधर छप छप करो, तो यहाँ पे चीज़ है। वहाँ वहाँ